Well, good morning everybody. Welcome back in your English class. Dear student, now today is the turn of chapter 4, the story of Black Beauty. Here Black Beauty, it is the name of horse and it is written by Anna Chevel. Yesterday I gave you a short information about Anna Chevel, the writer of this story. The Black Beauty. Dear student, this is a short extracted part taken out from the storybook of Black Beauty. Here we will be knowing about Black Beauty and his master and his treatment. It is a good story that tells us about animals, how we must treat them. Especially here in this Black Beauty storybook, the horse is being delivered to different masters, and the Black Beauty, how he is treated by them. Some treats them nicely, some treats them badly. So these are all the circumstances that Black Beauty come across. And later on, at last, Black Beauty dies. Now, dear student, let the story be apart. Now, what is there? What is the extraction given in our book? Let us go with that. Now, dear student, you can see on the screen also. It is a autobiography. Autobiography ka matlab maine kaha hai autobiography, atma katha. The writer himself has to write this. मतलब खुद के बारे में अपना story लिखना. That is called autobiography. यहाँ पे Black Beauty खुद अपने बारे में लिख रहा है. उसने कैसे master को मिला, वो लोग उसको कैसे treat किया. So all these incidents, events are collected in the book of Black Beauty. You may search for it and learn it, because it is only a part of that book, but the whole story of Black Beauty you can get from that book. So try to find that book and try to know about more about Black Beauty. It is a very faithful animal, Black Beauty. It is a very faithful pet for any master that he got in his lifetime. Now, dear student, look in the box that can be visible on your screen. Read this autobiography of a horse named Black Beauty. Black Beauty tells us how he was treated with kindness and love when he was young. But when he grew up, different owners treated him. Some were kind and caring, but others were careless or unkind. And this led to his illness and injury. Now यहाँ पे ये स्टोरी ब्लैक ब्यूटी का स्टोरी बुक में ये बताया गया है कि ये ऑटोबायोग्राफी में कि ब्लैक ब्यूटी ने ड्यूरिंग हिज लाइफ टाइम उसने कितने ओनर्स अपना मालिक को मिला और वो लोग कैसे था, वो लोग का जो बिहेवियर उसके प्रति कैसे था. एंड According to the book, it says that some were kind, some showed kindness to him and gave love, some were cruel, and some were careless, and which led him to illness and injury. Usko bimar bhi padna pada aur usko chot bhi laga. Now, dear student, this was the short explanation about the extraction of the Black Beauty over here in this lesson. Now let us move to the paragraph. Now let us see. My old master, Jerry, was a good man, but circumstances forced him to sell me. He sold me to a corn dealer he knew, with whom I would have good food and fair work.
Mera master Jerry, he was the first master. He was a good man. ब्लैक ब्यूटी के लिए जेरी जो मास्टर उसका पहला मास्टर था वो बहुत अच्छा आदमी था, अच्छा वो था केरे मालिक था, लेकिन किसी सिचुएशन अथवा किसी समस्या के वजह से सरकमस्टेंसेस उसको ब्लैक ब्यूटी को किसी दूसरे को बेचना पड़ा और वो उसने बेचा था अपना नज़दीक अथवा जो पहचान का कॉर्न डीलर था। कॉर्न डीलर का मतलब आपको मालूम ही है, कॉर्न का मतलब होता है अनाज, अनाज का जो व्यापार करता है होलसेल उसको बिक्री किया था। एंड ही न्यू दैट, वो मास्टर को मालूम था कि वो वहाँ पे उसको अच्छा खाना मिलेगा, अच्छा काम मिलेगा, अच्छा रहने का जगह मिलेगा। सो नाउ दिस वॉज वॉट जेरी द फर्स्ट मास्टर वॉज थिंकिंग अबाउट द हर्ड्स एंड ही सोल्ड टू हिज फ्रेंड the corn dealer. Now let us move to another part of the paragraph. My new master was kind, but his workers were not, especially his foreman. My carter Jex was sensible, but the foreman overruled him, so I often had to pull a heavier load than I should. Now यहाँ पे एक है, ये जो second master है उसका, वो corn dealer जो था वो बहुत अच्छा आदमी था, वो एनिमल को प्रेम करता था और ब्लैक ब्यूटी को भी पसंद करता था, वो अच्छा था, लेकिन उसका जो वो आदमी का जो मालिक का जो दूसरा कामदार था, नौकर वगैरह सर्वेंट, वो सब अच्छा नहीं था, उन लोगों का बिहेवियर अच्छा नहीं था। उससे भी ज़्यादा तो उसका जो फोरमैन का मतलब होता है सुपरवाइज़र, जो काम को रेख देख करता है, किसी को काम लगाता है, तो वो फोरमैन तो और बुरा था, वो ठीक नहीं था। माई कार्टर Jex वॉज सेंसिबल, बट द फोरमैन ओवररूल्ड हिम, सो आई ऑफन हैड टू पुल अ हैवियर लोड देन आई शुड। मेरा कार्टर का मतलब यू कैन से बस ड्राइव करने वाले को ड्राइवर, ऐसे करके हम लोग देते हैं, जैसे कार्ट CRT कार्ट को चलाने वाले को हम लोग कार्टर कहते हैं, जो बैलगाड़ी कहता है उसको चलाने का, हॉर्स गाड़ी, यहाँ पे हॉर्स घोड़ा गाड़ी कहता है, घोड़ा गाड़ी को चलाने वाला आदमी। माई कार्टर Jex, उसका नाम Jex था, वो बहुत अच्छा इंसान था, वो सेंसिबल था, वो समझदार इंसान था, लेकिन उसका जो सुपरवाइजर फोरमैन था उसको ओवररूल करता था, उसको डांटते थे या था, उसको ज़्यादा से ज़्यादा काम करने के लिए कहता था, और इसीलिए उसका कार्ट में ज़्यादा से ज़्यादा लोड डाल देता था, ओवरलोड कर देता था, और वो लोड बहुत हैवी होता था मुझे ड्रैग करने में, मुझे ले जाने में। वन डे आई वॉज लोडेड मोर देन यूजल, द रोड वॉज अ स्टीप अप हिल, आई पुल्ड विथ ऑल माई स्ट्रेंथ, बट इट वॉज इम्पॉसिबल टू गो ऑन। वाट वॉज वर्स, Jex ऑलवेज पुट द चेक रेन ऑन विच prevented me from pulling easily. I got tired soon and had to stop several times. Jex got angry and whipped me. Oh, how it hurt. It hurt more because I knew I was doing my best. Now here one day what happened, ek din kya hua, uska jo Jex ka cart overloaded ho gaya tha as usual, sada se bhi उस दिन बहुत ज़्यादा लोड किया गया था, और उन लोगों को जाना था स्टीप ऑफ हिल, सीधा खड़ा हुआ हिल में जाना है उसको, उन लोगों का रास्ता बहुत क्या था, स्टीप था, जैसे ऊपर जाना। तो यहाँ पे ब्लैक ब्यूटी ने उसका पूरा बल लगा के वो लोड को खींचने की कोशिश किया, बट इट वॉज इम्पॉसिबल। दूसरी बात क्या था, उसके सिर पे चेक रेन लगाया गया था, चेक रेन का मतलब होता है आप लोग उस क्या रे घोड़े के मुंह पे लगाम लगाता है, जो लगाम उसको इधर उधर देखने को भी देखने से रोकने के लिए, सो वो चेक रेन लगाया था, जिसके कारण उसको वो लोड खींचने में बहुत तकलीफ हो रहा था, इट वॉज गेटिंग ट्रबल। इसी कारण जो लोड वो खींच नहीं पा रहा था, इसी गुस्से में Jex ने उसको व्हिप्ड किया, व्हिप्ड का मतलब होता है चाबुक लगाना, व्हिप्ड हिम एंड इट हर्ट
ब्लैक ब्यूटी, ब्लैक ब्यूटी को चोट पहुंचा एंड इट वाज टू शिवर टू टॉलरेट फॉर द ब्लैक ब्यूटी. नाउ लेट अस सी मोर. फॉर द थर्ड टाइम ही वाज फ्लॉगिंग मी क्रूअली व्हेन अ फ्रेंडली लुकिंग लेडी स्टेप्ड क्विकली अप टू हिम एंड सेड इन अ स्वीट अर्नेस्ट वॉइस, ओह प्लीज डू नॉट वीप योर गुड हर्ट्स एनी मोर. I am sure he is doing all he can and the road is very steep. I am sure he is doing his best. अब यहाँ पे रोड सीधा नहीं था, यह तो सिर्फ क्या था, ऊंचाई की तरफ जो हम लोग कहते हैं ऊंचाई ऊंचाई की तरफ रोड चले जा रहा था. तो ब्लैक ब्यूटी को भी क्या है बहुत मेहनत करना पड़ रहा था एंड ही वॉज़ डूइंग वेरी बेस्ट. वो बहुत अच्छा करने की कोशिश कर रहा था लेकिन द चेक रेन वॉज डिस्टर्बिंग हिम. वो अपना पूरा बॉल नहीं लगा पा रहा था इजीली. एंड थर्ड टाइम, फर्स्ट टाइम सेकेंड टाइम ब्लैक ब्यूटी को व्हीप किया, मारा चाबुक से. थर्ड टाइम बेबी उसने क्या किया, अपना चाबुक उठा रहा था उसको ब्लैक ब्यूटी को मारने के लिए. लेकिन उस टाइम क्या हुआ, अ फ्रेंडली लुकिंग लेडी स्टेप्ड क्विकली. फ्रेंडली लुकिंग का मतलब होता है जिसके नज़र में एक दोस्ताना है, जिसके नज़र में एक दोस्ती का भावना है, ऐसा लेडी आके उसको स्टॉप किया और एक स्वीट अर्नेस्ट वॉइस में, एकदम स्वीट वॉइस में कहा, आवाज़ में कहा, ओ प्लीज़ डियर स्टॉप वीपिंग योर हॉर्स. आपका अच्छा घोड़ा है इसको मत मारिए, क्यों मार रहे हैं आप. ऐसे करके वो लेडी ने वो जैक्स को मारने से रोका. आई एम श्योर ही इज़ डूइंग द बेस्ट. वो अच्छा करने की कोशिश कर रहा है फिर भी आप उसको बार बार मार रहे हैं. नाउ लेट अस सी द अनदर पैराग्राफ. देन ही मस्ट डू मोर देन हिज बेस्ट, दैट्स ऑल आई नो मैम, सेड जैक्स. बट इज इट नॉट अ हैवी लोड, she said. Yes, too heavy, he said. But that's not my fault. The foreman came just as we were starting and doubled the weight to save him trouble. I must get on with it as well as I can. Now यहाँ पे कहा, वो लेडी ने कहा, आप घोड़े को मत मारिए, घोड़े बहुत अच्छा है और वो बहुत अच्छी तरह से कोशिश कर रहा है, लेकिन आप ये नहीं देख रहे कि ये लोड बहुत भारी है, ये लोड ओवरलोड नहीं है. उसी टाइम जैक्स ने कहा, हाँ ये बहुत हैवी है लेकिन क्या करे, मेरा जो सुपरवाइज़र उसने ओवरलोड कर दिया है और मैं तो कुछ नहीं कर सकता हूँ, उसका ऑर्डर तो मानना पड़ेगा मुझे. आई हैव टू लिसन टू हिम सो आई डिड दिस. और मुझे तो ये इसको ये माल को पहुँचाना भी है ठीक समय पर, लेकिन क्या करे, मेरा जो ब्लैक ब्यूटी, मेरा घोड़ा जो है ये आगे ही नहीं बढ़ रहा है. नाउ लेट अस सी व्हाट हैपेंस. ही वॉज रेजिंग द व्हीप अगेन व्हेन द लेडी सेड, प्लीज स्टॉप, आई थिंक आई कैन हेल्प यू इफ़ यू विल लेट मी, द मैन लाफ्ड. अब यहाँ पे जैक्स को तो जैसे भी गंतव्य डेस्टिनेशन में पहुँचना है और ही हैज़ टू डिलीवर द गुड्स, सामान को पहुँचाना है, तो उसने तो यही सोच लिया कि मारने से ही ये सब समस्या हल होगा. सो उस जब लेडी ने उसको रोका उसके बाद भी उसने फिर अपना हंटर उठा के मारने की कोशिश किया, लेकिन इस बार कहा लेडी ने, वेट वेट वेट, आई विल हेल्प यू, मैं आपको मदद करूँगा, मत मारिए घोड़े को. एंड अकॉर्डिंग टू वट एवर वी लर्न, आई थिंक दिस लेडी इज़ एनिमल लवर, एनिमल को प्यार करते हैं लेडी. तो यहाँ पे जैक्स भी प्यार तो करता है लेकिन क्या करे, ही हैज़ टू फॉलो द ऑर्डर, ऑर्डर भी तो फॉलो करना है. जब ये और लेडी ने कहा मैं आपको हेल्प करूँगा, तो एट दैट टाइम जैक क्या किया, वो हंसने लगा. नाउ लेट अस सी द अनदर पार्ट. यू सी सी सेड, यू डू नॉट गिव हिम अ फेयर चांस, ही कैन नॉट यूज ऑल हिज पावर विथ हिज हेड हेल्ड बैक लाइक दैट with the check rein. If you would take it off, I am sure he would do better. Do try it, she said persuasively. I should be very glad if you would. Now yahan pe
लेडी बोल रहा है कि आप इतना गुस्से हो रहा है कि ये नहीं देख रहा है कि आपका घोड़ा अच्छी तरह से अपना बल लगा नहीं पा रहा है बिकॉज ऑफ द चेक रेन. आप क्यों ऐसा करते हैं? व्हाई आर यू डूइंग दिस? सो ओनली हिटिंग द एनिमल इज नॉट द सॉल्यूशन. यू सी योर एनिमल इज गेटिंग ट्रबल ऑफ चेक रेन. चेक रेन के कारण आपका एनिमल को प्रॉब्लम हो रहा है. ऐसे करके सी सेड आप बेटर टू डू ट्राई. सी सेड पर्सिसिवली आई शुड बी वेरी ग्लैड इफ यू वुड. वेल वेल सेड जैक्स विद अ शॉर्ट लाफ. एनीथिंग टू प्लीज लेडी. प्लीज अ लेडी ऑफकोर्स. हाउ फार वुड यू विश इट डाउन मैम? जब जैक को कहा आपको रेन चेक रेन को हटाना है तो उस टाइम में जैक ने भी कहा ठीक है फेयर लेडी. थोड़ा हंसते हुए कहा क्योंकि उसको मालूम था कि ये चेक रेन क्या कर सकता है. उसको बल लगाना है तो शरीर से लगाना है. तो यहाँ पे थोड़ा सा हंसते हुए उसने कहा ठीक है मैम आपको ये चेक रेन कहाँ तक इसको निकालना है आप निकाल सकते हैं. ऐसे करके उसने कहा क्वाइट डाउन लीव इज हेड फ्री. बहुत नीचे तक उसका बहुत नीचे वो उसको हेड को ही फ्री कर दो वो चेक रेन से. घोड़े का जो सिर है उसको फ्री कर दो चेक रेन से. ऐसे करके लेडी ने कहा. द चेक रेन वॉज टेकन ऑफ एंड इन अ मोमेंट पुट माई हेड डाउन टू माई वेरी नीज. वॉट अ कम्फर्ट इट वॉज. देन आई टोस्ट इट अप एंड डाउन सेवरल टाइम्स टू गेट द एचिंग स्टिफनेस आउट ऑफ माई नेक. नाउ जब ये चेक रेन हटा गया था इट वॉज अ कम्फर्ट फॉर ब्लैक ब्यूटी. उसको बहुत आनंद आया. चेक रेन उसको डिस्टर्ब कर रहा था. सो आप ये जब ये हटा दिया विद द हेल्प ऑफ द फेयर लेडी ही गॉट समहाउ कम्फर्ट ऑफ रिलीजिंग फ्रॉम द चेक रेन. चेक रेन से रिलीज होने के कारण उसको थोड़ा कम्फर्ट मिल रहा था. और वो जो सिर पे जो चेक रेन के कारण वो उसको खुजली हो रहा था उसको हटाने के लिए वो सिर को इधर उधर हिला रहा था. नाउ लेट अस सी. पोर फेलो दैट इज वॉट यू वॉन्टेड सेड सी पैटिंग एंड स्ट्रोकिंग मी विथ हर जेंटल हैंड. एंड नाउ इफ यू विल स्पीक काइंडली एंड लेट हिम ऑन आई बिलीव ही विल बी एबल टू डू बेटर. अब यहाँ पे अब द लेडी इज टॉकिंग विद द हॉर्स. इज सी इज पैटिंग एंड स्ट्रोकिंग. थोड़ा हाथ से हल्के से सिर पे वो पैट कर रहा है थपथपा रहा है और ये कह रहा है कि जैक्स को कह रहा है अगर हाँ अब ये ठीक हुआ अगर आप जानवर के प्रति इस घोड़े के प्रति नम्र हो और अच्छा स्वर में अथवा जो काइंड वर्ड में आप कहेंगे तो शायद ये जो घोड़ा है आगे बढ़ सकता है. आई बिलीव ही विल बी एबल टू डू बेटर. बहुत अच्छा कर सकता है. जैक्स took the rein. Come on, Blackie. I put down my head and pulled. I spared no strength. The load moved on. I pulled it steadily up the hill and then stopped to take a breath. Now, यहाँ पे जब उसका चेक रेन हटा दिया गया तो यहाँ पे ब्लैक ब्यूटी को बहुत आराम मिला कंफर्ट मिला. सो इसके बाद तो उसने पूरा बल लगाना शुरू कर दिया. जब जैक ने भी एकदम नम्र सुर सॉफ्ट वॉइस ने कहा Come on, Jackie. ब्लैकी ब्लैकी को अच्छी तरह से उसने प्यार पूर्वक एक बुलाया और कहा कि आप ये सामान को ले जाना है. तो उस टाइम पे एक ब्लैक ब्यूटी के अंदर में एक स्ट्रेंथ पावर आया और उसने क्या किया उस हैवी लोड ओवरलोड को भी पुल कर दिया. उसने खींच लिया और स्लोली स्लोली स्टेडीली का मतलब होता है कंटिन्यू निरंतर स्लोली बट कंटिन्यूइंग दैट इज़ कॉल्ड स्टेडी स्टेडीली. वो निरंतर वो आहिस्ता आहिस्ता उसने अपने वो ऊपर गंतव्य तक डेस्टिनेशन तक वो माल को पहुंचा दिया. और एट दैट टाइम ही स्टॉप्ड एंड ही टूक अ ब्रेथ ऑफ रिलीफ. अब साहस लिया थोड़ा आराम का. द लेडी हैड वॉक्ड अलोंग द फुटपाथ एंड नाउ केम अक्रॉस इन टू द रोड. सी स्ट्रॉक्ड एंड patted my neck gently. You see, he was quite willing when you gave him the chance. I am sure he is a fine-tempered creature and I dare say has known better days. Now, यहाँ पे जो औरत थे जो स्त्री थे
लेडी थे, वो भी फुटपाथ क्रॉस करके वो भी उन लोगों के सामने आया। जब ये उन लोगों का डिस्टेंस कवर हो गया, जैक एंड ब्लैक ब्यूटी ने अपना डिस्टेंस कवर कर लिया, उस टाइम वहाँ पे लेडी भी आया और थोड़ा सा उसको जेंटली पैट करके सिर पे हिला के कहा, ये बहुत अच्छा हर्ट्स है, कहना मानता है, इट इज़ अ शॉर्ट फाइन टेम्पर्ड। फाइन टेम्पर्ड का मतलब होता है असल स्वभाव का घोड़ा है, एंड आई थिंक इट विल डू बेटर नेक्स्ट टाइम, बेटर और दूसरा दिन भी अच्छा अच्छा करते जाएगा। नाउ लेट अस मूव टू अनदर पार्ट, दिस इज द लास्ट पोर्शन ऑफ आवर लेसन। यू वॉन्ट पुट दैट रेन ऑन अगेन विल यू, फॉर ही वॉज जस्ट गोइंग टू हिच इट अप अगेन, सी एडेड। अब यहाँ पे ऊपर जाके जैक ने फिर वो रेन, चेक रेन घोड़े के ऊपर लगाने की कोशिश कर रहा था, लेकिन उस टाइम ही लेडी ने कहा, अरे नेवर पुट दैट अगेन, फिर मत लगाओ उसको, ऐसे करके उसने कहा। हिच का मतलब होता है फिर उसको लगाना, बांधना, जो रेन था, जो चेक रेन था उसको बांधना, वो कोशिश कर रहा था उस टाइम, लेडी ने उसको रोका। वेल मैम, आई कांट डिनाई दैट हैविंग हिज हेड फ्री हैज़ हेल्प हिम अप द हिल, एंड आई विल रिमेंबर इट अनदर टाइम एंड थैंक यू मैम, बट इफ ही वेंट विदाउट अ चेक रेन, आई शुड बी द लाफिंग स्टॉक ऑफ ऑल द कार्टर्स, इट इज़ द फैशन यू सी नाउ। यहाँ पे जब मैम ने कहा उसका उसका सिर फ्री छोड़ दो, चेक रेन हटा दो फिर, लेकिन उस टाइम पे जैक ने कहा, ठीक है मैम, आपने आपने जो आइडिया दिया वो उसने काम कर दिया और हम लोग अप हिल ऊपर तक आ पहुंचा, लेकिन क्या करें, ये एक फैशन है चेक रेन लगाने का, अगर मैं ये ब्लैक ब्यूटी के ऊपर बिना लगाए मैं चला जाऊंगा तो दूसरा जो कार्टर्स है वो मेरे ऊपर हंसेंगे और मैं लाफिंग स्टॉक का मतलब होता है हंसी का पात्र बन जाऊंगा, सो आई हैव टू पुट, दिस इज़ अ फैशन, एक फैशन है मैडम, ऐसे करके जैक ने कहा। इट इज़ इट नॉट बेटर टू लीड अ गुड फैशन देन टू फॉलो बैड वन, ही सेड। डियर स्टूडेंट, रिमेंबर दिस अ लाइन स्टेटमेंट, इट हैज़ सेड अ वेरी गुड एक्सप्लेनेशन। हम लोगों को अच्छा फैशन, इज़ इट नॉट बेटर टू लीड अ गुड फैशन देन टू फॉलो अ बैड वन, बुरा फैशन फॉलो करने की बजाय अच्छा फैशन जो सबको भाए, सबको अच्छा लगे, वो फैशन को प्रयोग करना अच्छा अच्छी बात है या बुरा बात है, हम लोगों को ये सोचना है, सी सेड, उसने अपने लेडी ने जैक को कहा। इट इज़ बेटर टू फॉलो, इट इज़ बेटर टू लीड, हम लोगों को अच्छा फैशन करना है, हम लोग उसको बैड फैशन को फॉलो करने की बजाय हम लोगों को अच्छा फैशन को निरंतर करना है, उसको चालू रखना है, ऐसे करके उसको थोड़ा बहुत एडवाइस किया। मैनी जेंटलमैन डू नॉट यूज चेक रेंस नाउ, आवर कैरेज हॉर्सेस हैव नॉट वॉन देम फॉर 15 ईयर्स, दे वॉक विथ मच लेस फैटिक, फैटिक का मतलब होता है क्या, थकान, टायर्डनेस। नाउ सी, मैनी जेंटलमैन डू नॉट यूज चेक रेन नाउ, अभी का समय में बहुत ज़्यादा आदमी लोग ये चेक रेन यूज़ नहीं करता है, लेडी ने कहा जैक को, और हम लोगों का जो हॉर्स कैरेजेस है उसमें भी हम लोग चेक रेन यूज़ नहीं करते हैं, पहले बहुत करते थे, अभी तो बंद किया गया है। सो टू फॉलो द गुड बेटर फैशन दैट इज़ गुड, वी मस्ट नॉट फॉलो द बैड वन। अब इसके कारण क्या होगा, हम लोगों का हॉर्स ज़्यादा थकता नहीं है, दे मच लेस फैटिक देन दोज हु हैव देम, बिसाइड्स वी हैव नो राइट टू डिस्ट्रेस एनी ऑफ गॉड्स क्रिएचर्स विदाउट अ वेरी गुड रीजन। हम लोगों को जानवर का, हम लोगों को ये अधिकार नहीं है कि भगवान का जो गॉड्स का क्रिएशंस है, क्रिएचर है, एनिमल्स है, उसके ऊपर में हम लोग अपना मनमानी करें, अथवा हम लोग क्या करें, अत्यधिक उन लोगों को पीड़ा दे, अथवा किसी को परेशान करे, हम लोग ये कोई हम लोगों का अधिकार नहीं है, हम लोग एनिमल को फ्री, एकदम फ्री छोड़ना है, बिकॉज एवरी वन इज़
everyone is has the right to do the work freely. So हम लोग ये सोचते हुए we have to remember that horse अथवा any animals they are the God's creatures like us. So ऐसे करते हुए human sorry lady ने थोड़ा बहुत जैक्स को एडवाइस कर रहा है यहाँ पे. We call them dumb animals and so they are, for they cannot tell us how they feel, but they do not suffer less because they have no words. But I must not detain you now. I thank you for trying my plan with your good hearts, and I am sure you will find it far better than the whip. Good day. Now yahan pe jo lady tha, she gave him a very precious advice that animal को हम लोग जबरन नहीं कर सकते, हम लोग उन लोगों को ज़्यादा परेशान नहीं कर सकते क्योंकि वो लोग गॉड्स का क्रिएटर्स है. नाउ यहाँ पे दूसरी बात क्या कह रहा है, एनिमल्स डम होता है, वो लोग बोल नहीं सकता है, लेकिन हम लोग जैसे हम लोग जितना सफ़र करता है उतना ही वो लोग भी सफ़र करता है. हम लोगों को सिर्फ उन लोगों का ये भावना को समझना चाहिए. वी हैव टू अंडरस्टैंड द फीलिंग्स ऑफ एनिमल. लेकिन यहाँ पे जो बताया है, उसने एडवाइस दिया है लेडी ने, एनिमल्स दे कैन नॉट अटर अ वर्ड, शब्द नहीं कह सकता है, लेकिन जितना सफ़र हम लोग करते हैं उतना ही क्या करता है, एनिमल्स भी सफ़र करता है. दैट इज़ वाई वी मस्ट लव एनिमल्स, वी हैव टू अंडरस्टैंड देयर फीलिंग्स एंड गिव द रिएक्शन अकॉर्डिंग टू इट. इसके बाद में फिर भी वो लेडी कहता है, ठीक है मैं आपको रोकता नहीं हूँ क्योंकि ये आपका काम है, लेकिन anyway, आपने मेरा जो एडवाइस आइडिया फॉलो किया उसके लिए थैंक यू. ऐसे करके वो लेडी जैक से विदा लेती है गुड बाय कह के, गुड डे. एंड नेक्स्ट लास्ट एंड विथ अनदर सॉफ्ट पैट ऑन माई नेक सी स्टेप्ड लाइटली अक्रॉस द पाथ आई सॉ नो मोर. ना वो लेडी थोड़ा बहुत जैक को कुछ मैसेज देते हुए हाँ उसको गुड बाय कहा, और हॉर्स को भी थोड़ा जेंटली पैट वहाँ पर उसको पैट करते हुए उसको थपथपाते हुए वो अदृश्य हो गया. ब्लैक ब्यूटी ने उसको उसके बाद में नहीं देखा. सी जस्ट लाइक वेनिस मे बी थ्रू द स्ट्रीट अथवा इन साइड द क्राउड. It is the story extracted, adapted from Black Beauty by Anna Sewell. Now, dear student, we have read this story and we have completed it. Now, I hope you have understood the explanation very well. Dear student, from the beginning to the last, I have underlined different words. These words should be copied in your copy and you should learn this spelling and try to find out the meanings. Try to learn the meanings. Dear student, that is the work of today. And this much for today. Have a nice time and have a nice day. Thank you.